everyone and welcome back to my channel. So we are back with the remaining part of this chapter. We were left with the numerical part, so I'm here with the numerical part again. So numerical karne bahut hi zaruri the hum logo ke liye, because agar aap log numerical nahi karoge aapko nahi samajh aayega ki aapko equations mein kaise value put karni and all. So that's why I've brought this for you, like you can, so that you can get to know where you have to use and all. Now let's start this. Our first question, these are from your NCERT textbook only, so you can see in that also. This is example 8.6. let's start. What the question says is, a car accelerates uniformly from 18 km per hour to 36 km per hour. They are saying from 18 km per hour to 36 km per hour. First of all, the first given value is our initial velocity. I told you what is initial velocity. This is our initial velocity, 18 km per hour. Yahan se ye shuru ho rahi hai aur 36 pe jaake wo rukti hai. Theek hai? To 18 se ye shuru hogi and 36 pe ye jaake स्टॉप हो जाएगी इन फाइव सेकेंड्स लगते हैं उसको. कैलकुलेट द एक्सेलरेशन एंड द डिस्टेंस कवर्ड बाय दैट टाइम. फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये जो दो वेलोसिटीज दे रखी हैं ये हमारी किलोमीटर पर आर में है, बट हमें इसे मीटर पर सेकेंड में चेंज करना है. तो हम कैसे करेंगे? सबसे पहले आई टेल यू दिस. सो हमारी जो हम कैसे चेंज करते होते हैं, जैसे 18 है तो 18 इंटू 5/18, मल्टीप्लाई दैट टर्म विद 5/18. इफ़ यू नीड टू चेंज एनी थिंग फ्रॉम, इफ यू नीड टू चेंज फ्रॉम किलोमीटर पर आर टू मीटर पर सेकेंड, ओके, वॉट यू नीड टू फॉलो इज मल्टीप्लाई the term with 5/18. You have to multiply that term with 5/18. The term that is to be changed from kilometer per hour to meter per second will be multiplied with 5/18. Okay, so how we'll start this, like yeah, we are given the uniform velocity of 18 kilometer per hour. Okay, now if we have to change this in meter per second, what we'll do, 18 into 5/18, 18 से 18 तो cancel out हो जाएगा, तुम्हारे पास सिर्फ क्या बचेगा, 5 meter per second. This is the original value of u. Then coming on to v, it is 36, and if we multiply 36 into 5/18, how we'll do that, 18 2 are, so 2 into 5 is 10, so what 10 ho jayega. Now this is real valued 10. Okay, and what is time? Time is 5 seconds. ओके लेट्स स्टार्ट. सो हमें यू दे रखा है, वी दे रखा है और टी दे रखा है, हमें तीनों चीज़ें दे रखी हैं. हमें फाइंड क्या करना है, एक्सेलरेशन. एंड डू यू नो व्हाट इज़ अ, या हमें एक्सेलरेशन दे रखा है. हमें यूनिफ, हम लोग कुछ लोग सोचेंगे कि हम वो वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं, ए इज इक्वल्स टू वी माइनस यू अपॉन टी, बट नो, वी नो वील नॉट यूज़ दिस, वी कांट यूज़ दिस. वाई? बिकॉज इट इज़ गिवन यूनिफॉर्मली, और जब यूनिफॉर्मली होता है तो हम लोग तीन इक्वेशन ऑफ मोशन यूज़ करते हैं. इन इक्वेशंस का नाम है इक्वेशंस फॉर यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन और लाइक दिस. ठीक है, तो उस मोशन के लिए है, तो हम ये वाला फॉर्मूला वी कांट यूज़ दिस. वी हैव टू यूज़ द फॉर्मूला, वी हैव टू यूज़ ओनली द इक्वेशन, वी कांट यूज़ द फॉर्मूला. So what is the equation, what can we use? Okay, remembering the first equation, we can use this, v is equals to u plus at. okay, what is it, u plus at. v is given to us, which is 10. What is u? It is 5.
And what is A? It's not given, we have to find it out. What is T? It's also 5. So 10 is equals to 5 plus 5A. So 10 minus 5 is 5. I'm not doing each and every step. 5 idhar chala jayega. So 5 equals 5A. So what comes A here? A is 1 meter per second square. A is 1 meter per second square. We have found out the acceleration. Next we have to find out is distance covered. What we have to find out? Distance covered in that time. So how we will find out? Let's see. U kya tha? U was, it was 5 meter per second. V was 10 meter per second. A is 1 meter per second square. And T is 5 second. Okay, now we have to find distance. Distance kaise find karenge? S se. S is equals to UT plus half AT square. Ye hum laga sakte hain, dusre bhi laga sakte hain. V square minus U square equals to AS. Wo bhi laga sakte hain. Same answers aayenge. So this is our second equation of motion. Ab hai S is equals to U kya hai hamara? 5 into what is T? 5 plus half. What is A? It's 1. And what is T? It's 5. So we'll write directly 25. So 5 is 25 plus 25 by 2. So this will come out to be 75 by 2. Okay. This will come out to be 75 by 2 if we solve this. 25 plus 25 by 2. So 75 by 2 is 37.5. This is 37.5 meter. Don't forget to put the units, okay? So this is 37.5 meter. Done with this question, we have found out the acceleration and distance, both of them. So this question ends here. Next question is, a stone is thrown, it is the fifth question in text question. A stone is thrown vertically upward direction with velocity of 5 meter per second. It's 5 meter per second. Iski velocity kya hai? 5 meter per second. This is u, 5 meter per second se isko humne throw kiya hai. Meter per second mein ye already tumhe se change nahi karna. Next, acceleration kya de rakhi hai hame? Acceleration of the stone during its motion is 10 meter per second square. So acceleration hamari hogi minus 10 meter per second square. Ab ye minus kyun hogi? Ye minus isliye hogi because ye downward niche wapas aa rahi hai, opposite humne jaise stone throw kiya tha uske opposite direction mein wapas aa raha hai, to hum ye minus ho jayega, acceleration hum minus laga denge. Okay, so question kya hai, what will be the height attained at the by the stone and how much will it take time? Height find karni hai matlab s nikalna hai aur how much time, aur time bhi nikalna hai, matlab distance aur time dono nikalna hai. Theek hai, to hamara v kya hai? 0. Ab v 0 kyun hai, mujhe kaise pata laga v 0 hai? V isliye 0 hai kyunki jab hum kisi stone ko throw karte hain to wo कुछ नैनो सेकंड्स के लिए अपने हाईएस्ट पॉइंट पे जाके स्टॉप करता है, देन अगेन वो नीचे आता है. वो एकदम से ऊपर जाके नीचे नहीं आएगा, वो पहले ऊपर जाएगा, फिर थोड़े मतलब कुछ नैनो सेकंड्स जो हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते, फिर वो बाद में नीचे आएगा. तो इसलिए इस फिनोमेना की वजह से वो स्टॉप करता है, तो वहाँ पर वो स्टॉप हो जाता है, उसकी वेलोसिटी स्टॉप हो जाती है, तो इसलिए वो ज़ीरो हो जाता है फाइनल वेलोसिटी. ओके, एंड हाउ मच टाइम विल इट टेक टू रीच? ओके, तो जितना उसको इतना टाइम लगता है नीचे आने में, तो वहाँ रुक जाता है पहले, तो रुकता है फिर वो नीचे आता है, क्योंकि यार थक भी तो जाता है इंसान. हम लोग एक राउंड कहीं जाते हैं तो फिर थोड़ा सा स्टॉप रेस्ट करते हैं और फिर नीचे आते हैं. तो वैसे ही स्टोन होता है, पहले स्टोन ऊपर जाएगा क्योंकि हमने उसे पुश किया, तो वो पुश करके ऊपर जाएगा और फिर जैसे ही उसकी पुश पावर ख़त्म हो जाएगी, वो जस्ट थोड़ी देर के लिए स्टॉप करेगा और फिर नीचे आ जाएगा.
ठीक है, आप कैसे भी इसे समझ सकते हैं। तो अब ओके, ड्यूरिंग इट्स मोशन 10 meter per second डाउनवर्ड, इसलिए ये आपको समझ आ गया वी ज़ीरो होता है। अब हमें क्या फाइंड करना है, हाइट अटेंड। हाइट अटेंड, हाइट इज टाइप ऑफ डिस्टेंस, सो हमें एस फाइंड करना है और हमें टी फाइंड करना है, ये दोनों फाइंड करने हैं हमें, ठीक है ना। ओके, नाउ अब कौन सी इक्वेशन यूज़ करेंगे, हमें यू दिया है, हमें यू दिया हुआ है, वी दिया हुआ है, ए दिया है, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम लोग इस इक्वेशन से थर्ड इक्वेशन, हमारी थर्ड इक्वेशन है जो मोशन की, उससे हम फाइंड आउट करेंगे एस कैसे, वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल्स टू ए एस। वी दिया हुआ है हमें 0, यू दिया है 5, सो 5 × 5 = 25, 2 क्या है, सॉरी 2 इंटू ए क्या है -10 इंटू एस एस एज इट इज़, सो -25 इज इक्वल्स टू -20 इंटू एस, -20 इंटू दिस इज एस नॉट 5, ठीक है, दिस इज एस, सो दिस इज 5। आई होप यू कैन सी द डिफरेंस बिटवीन माई 5 एंड एस। ओके, सो माइनस, नाउ एस उधर ही रह जाएगा, 20 नीचे आ जाएगा, दैट विल बी -25/20। -20 भी नीचे आएगा तो ये माइनस से माइनस तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो 25/20 इज 5/4, एंड व्हाट इज 5/4, इट इज 1.2, राइट, 1.25, ठीक है, 1.25 होगा, तो 1.25 इज the height attained, 1.25 meters, ठीक है, this is the height attained, ये हमने ये height attain किया। अब हमें क्या find करना है, time, अब हमें क्या find करना है, time find करना है, ये तो 1.25 आ गया, ठीक है, अब हम time find करेंगे second equation से, या हम first equation भी use कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग कौन सी इक्वेशन यूज़ करेंगे, हमें क्या मिल गया, हमें हमने क्या फाइंड आउट किया, अभी हमने एस फाइंड आउट कर लिया, एस क्या आया हमारा 1.25 है ना मीटर्स। अब हमें क्या फाइंड करना है, टी, ये रह गया हमारा, टी फाइंड आउट करेंगे हम सेकंड इक्वेशन से, एस इज इक्वल्स टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, ठीक है, यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर से, नाउ एस इज यू गेदर 1.25, यू इज 5, व्हाट्स टी, यहाँ पे टी दो बार आ रहा है, आप लोगों के लिए ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, हम लोग फर्स्ट से ही कर लेते हैं देन, ओके, ये थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, सो लेट अस फाइंड आउट दिस बाय फर्स्ट इक्वेशन। ओके, फर्स्ट इक्वेशन से हम लोग फाइंड आउट करते हैं, फर्स्ट इक्वेशन हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, वी इज इक्वल्स टू यू प्लस ए टी, वी क्या है 0, यू क्या है 5, प्लस ए इज इंटू टी, हमें टी फाइंड आउट कर, नाउ 0 इक्वल्स 5 − 10t, 5 कम्स दिस साइड, −5 इक्वल्स −10t, माइनस से माइनस तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो टी विल बी 1/2, ओके 1/2 हो जाएगा ना, ये 10 upon में आ जाएगा, तो टी वन हमारा क्या गया 1/2, समझ आया। वी की जगह हमने वैल्यू पुट कर दी 0, 5, यू की जगह 5, एंड देन ए इज़ −10, टी इज़ वी हैव टू फाइंड आउट 5 − 10t, एंड देन दिस 5 कम्स दिस साइड, ओके इधर आ गए -5 हो जाएगा इधर आके, तो −10 upon में आ गया, माइनस से माइनस तो कैंसिल हो जाएगा,
टी हमारा 1/2. डू यू अंडरस्टैंड दिस? ओके, नाउ मूविंग ऑन टू नेक्स्ट. अ ट्रेन इज ट्रैवलिंग एट द स्पीड ऑफ 90 किलोमीटर पर आवर. 90 किलोमीटर पर आवर से ट्रैवल कर रही है, मतलब यू 90 किलोमीटर पर आवर है ना. तो 90 किलोमीटर पर आवर है ना इसका. अब हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? 90 × 5/18. 18 × 5 = सो यू इज 25 मीटर पर सेकेंड. ओके, यू इज 25 मीटर पर सेकेंड. नेक्स्ट, ब्रेक्स आर अप्लाइड सो एज टू प्रोड्यूस अ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ऑफ 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. ब्रेक्स अप्लाई कर दी मतलब गाड़ी रुक गई, मतलब वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी 0. प्रोड्यूस अ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हुई है. ठीक है, फाइंड हाउ फार द ट्रेन विल गो बिफोर इट कम्स टू रेस्ट. ठीक है, कितनी दूर तक हमने ब्रेक लगा दिया. तो है नहीं ट्रेन को ब्रेक लगाएंगे एकदम से रुक जाएगी, नहीं ना. तो जैसे ब्रेक लगाएंगे तो वो कुछ डिस्टेंस ट्रैवल करेगी रुकने से पहले, तो वो डिस्टेंस हमें फाइंड करना है. हम कैसे फाइंड करेंगे? हम वो लगा देते हैं हमारा ut + ½ AD² नो वी नॉट गिवन टी. हम इसमें लगा सकते हैं थर्ड इक्वेशन, क्योंकि टी उसमें नहीं है, बाकी दोनों में टी होता है. v² - u² = 2as. v² - u² यू का स्क्वायर 6 × 5 है ना, और 2 × a × s. a क्या है? -0.5 × s फाइंड करना है, s हमें फाइंड करना है. तो ये क्या है हमारा? तो ये तो हमारा हो जाएगा -6 × 5 = दिस इज़ 1, -1 हो जाएगा, ये 1.0 होता है, into s. दिस इज़ s. तो -6 × 5 है ना, -6 × 5 अपॉन -1 = s. ये नीचे आएगा ना 1 इसके, तो जब 1 इसके नीचे आ जाएगा तो ये माइनस माइनस तो कैंसिल हो जाएगा. तो s क्या आ गया हमारा? 625. s हमारा क्या आ गया? 625. तो हमने फाइंड आउट कर लिया डिस्टेंस क्या होगा, है ना, डिस्टेंस क्या होगा हमने फाइंड आउट कर लिया s. नाउ दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो ओवर. हमने क्वेश्चन किल कर दिया, वी हैव किल्ड वन मोर क्वेश्चन. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन, वेरी इजी क्वेश्चन दिस ऑल्सो. बहुत इजी इजी क्वेश्चन थे, हम लोग इजीली कर पाएंगे कि अगर हमारी कॉन्सेप्ट क्लियर है. नेक्स्ट, द ब्रेक्स अप्लाइड टू अ कार प्रोड्यूसेस एन एक्सेलरेशन ऑफ 6 m/s² इन द ऑपोजिट डायरेक्शन ऑफ द मोशन. ऑपोजिट डायरेक्शन में लगी है मोशन के. सबसे पहले हमें क्या पता लग गया? ए क्या दिया हुआ है? -6 m/s². वी क्या है? 0. वी 0 क्यों है? ब्रेक्स अप्लाई कर दी हैं. ठीक है, देन इट द कार, इफ द कार टेक्स 2 seconds टू स्टॉप आफ्टर द एप्लीकेशन ऑफ ब्रेक, कैलकुलेट द डिस्टेंस इट ट्रैवल्स. डिस्टेंस फाइंड करना है हमें, है ना, हमें डिस्टेंस फाइंड करना है. हमें एक्सेलरेशन और वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी दे रखी है. ठीक है, तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? हमें ए और वी दिया हुआ है ना. हम लोग फाइंड आउट करेंगे इसको. द ब्रेक्स अप्लाई टू द कार प्रोड्यूस एन एक्सेलरेशन ऑफ 6 m/s द ऑपोजिट डायरेक्शन इफ द कार. ओके, टाइम भी तो दे रखा है ना हमें. आई एम थिंकिंग पता नहीं क्या मिसिंग है. तो टी हमें क्या दे रखा है? 2 seconds. 2 seconds हमें टी दे रखा है. 2 seconds दे रखा है हमें टी. ठीक है, इट इज़ गिवन टू अस 2 seconds. तो हम इसमें लगाएंगे, वो लगा देते हैं, v = u + at.
फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन. वी क्या है? ज़ीरो. यू फाइंड आउट करना है. प्लस ए क्या है? माइनस सिक्स. इंटू टी क्या है? टू. तो ज़ीरो इज इक्वल्स टू यू माइनस ट्वेल्व. आई होप यू कैन सॉल्व दीज क्वेश्चंस. सो ट्वेल्व लाइक दिस, सिक्स टू ट्वेल्व, तो ये इधर आ जाएगा. तो यू इज इक्वल्स टू ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड. ठीक है, 12 मीटर पर सेकेंड आ गया. ये हमारा क्या आ गया? u आ गया हमारा. इनिशियल वेलोसिटी आ गई. ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी हमने फाइंड आउट कर ली है. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, अब हम यहाँ एक और चीज़ लिख देते हैं. अभी s फाइंड करें, अब हम u भी फाइंड कर लिया हमने. u क्या निकला हमारा? 12 मीटर पर सेकेंड. ठीक है, अब हमें क्या फाइंड आउट करना है? एस, है ना. तो हम कैसे फाइंड करेंगे? सेकेंड इक्वेशन से एस इज इक्वल्स टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, है ना. तो एस इज इक्वल्स टू यू क्या है अब? 12 इंटू टी क्या है? 2 प्लस हाफ ए क्या है? माइनस सिक्स. ठीक है, ए क्या है? माइनस सिक्स. दोबारा लेट मी डू इट दोबारा अगेन सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड. यहाँ से आई एम रबिंग दिस यू. ओके, आपको ये तो पता लग ही गया ना. अब यू दिस इज 12 मी राइट इट हियर. ओके, सो एस इज इक्वल्स टू यू इज, व्हाट इज यू? 12. टी इज 2 प्लस हाफ ए टी स्क्वायर. टी स्क्वायर क्या हो जाएगा? 4. 2 ऑफ 4 हो जाएगा ये हमारा. नाउ एस इज इक्वल्स टू 24 माइनस 12. समझ आया? 24 माइनस 12, 12 टू जै 24 एंड देन माइनस 6 इंटू दिस 2. सो एस इज इक्वल्स टू 12 मीटर. एस भी आ गया हमारा 12 एंड यू भी 12, दोनों 12 है हमारे. ठीक है, आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस. सो दैट्स इट फॉर टुडे. वी हैव किल्ड 4 क्वेश्चंस टुडे ऑफ दिस चैप्टर. सो दिस चैप्टर वॉज super easy chapter, and next chapter will also be super easy as physics is fun. If you do physics with fun, you will really love it. So thank you so much for watching my video, and guys, don't forget to subscribe my channel if you like my video. Don't forget to like, don't forget to press the bell icon. Okay, bye bye, see you in the next video.